हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वूपिंग कफ के इम्यूनाइजेशन के बारे में, परटूसिस के इम्यूनाइजेशन के बारे में। एज वी ऑल नो, फर्स्टली इज द एक्टिव इम्यूनाइजेशन। एक्टिव इम्यूनाइजेशन ये इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में डीपीटी के फॉर्म में लगाया जाता है। नेशनल चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में इसको रखा गया है, जिसमें कि बच्चे को जो पहली डोज है वो 6 वीक्स पर, दूसरी डोज 10 पर और तीसरी डोज 14 वीक्स पर ली जाती है। या फिर ये गैप 4 to 6 वीक के डिफरेंस पर भी इस इंजेक्शन को लगवाया जा सकता है। आजकल पेंटावेलेंट इंजेक्शन चल रहे हैं, जिसके अंदर की हिप वैक्सीन, हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन लगाया जाता है, साथ में डीपीटी हो जाता है और पोलियो जो वैक्सीन भी दिया जाता है। अगर हम बात करें सिर्फ डीपीटी के वैक्सीन के बारे में, जिसमें कि परटूसिस होता है, परटूसिस से कई बार किसी पर्सन को क्या है, सीवियर रिएक्शन भी आ सकता है, इसीलिए उनको डीटी लगवाना पड़ता है। मान लीजिए कि उसको इंजेक्शन लगने के बाद कोई प्रॉब्लम हो गई है, तो जो परटूसिस है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है इसका स्ट्रेन, तो उसको डीटी की इंजेक्शन लगानी पड़ती है नेक्स्ट टाइम के लिए। डीपीटी इसीलिए ज़्यादा फेमस है क्योंकि परटूसिस, जैसे मैंने लास्ट वीडियोस में भी बताया था अपनी, जब हम डिप्थीरिया डिस्कस कर रहे थे, कि डिप्थीरिया का जो है वैक्सीन की जो पावर को बढ़ाने के लिए परटूसिस एक रोल प्ले करता है, इसीलिए इनको कंबाइंड फॉर्म में लगाया जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डीपीटी नज़र आ रहा है, DTWP नज़र आ रहा है, जिसका W का मतलब होता है होल सेल परटूसिस, और DTAP वैक्सीन, यहाँ पर AP का मतलब है कि ए सेलुलर परटूसिस। एज वी ऑल नो 3 डोजेज लगाई जाती हैं, जिसमें 0.5 ml को इंट्रामस्कुलरली डीपली दिया जाता है। और ये क्या है, बच्चे को जो सीरीज में अकॉर्डिंगली लगाया जाता है। अगर किसी बच्चे को लेट हो गया है इंजेक्शन लगवाने से, तो उसको भी ऐसे अकॉर्डिंगली 4 to 6 वीक के डिफरेंस पर हम लोग क्या है, डीपीटी का इंजेक्शन जो है देते हैं। कुछ कंट्रीज के अंदर क्या है, एडिशनल वैक्सीन दिया जाता है, जैसे कि जो वैक्सीनेशन वर्कर्स होते हैं या फिर यंग पेरेंट्स होते हैं, उनके अंदर ओनली ए सेलुलर परटूसिस वैक्सीन आर यूज्ड फॉर वैक्सीनेशन ऑफ ओल्डर चिल्ड्रन एंड एडल्ट्स। बड़े बच्चों को और एडल्ट्स के अंदर जो हम लोग वैक्सीन देते हैं वो ए सेलुलर, दैट मीन्स DTAP वाला वैक्सीन दिया जाता है। जो ए सेलुलर परटूसिस होता है उसका क्या मतलब है, ए सेलुलर जो परटूसिस वाला वैक्सीन होता है, क्या डिफरेंस होता है। जो ए सेलुलर परटूसिस वाला वैक्सीन होता है वो हमें डिजीज होने पर हमें प्रोटेक्ट करता है, बट वो उसको प्रिवेंट करने में सक्षम नहीं होता है। और अगर इसके बाद हम लोग देखें कि जो होल सेल परटूसिस है एंड ए सेलुलर परटूसिस वैक्सीन है, इनका जो ट्रायल है वो काफ़ी एफिकेशियस पाया गया है। 85% केसेस के अंदर जो है ये प्रोटेक्टिव पाए गए हैं। होल सेल वाले के अंदर क्या होता है कि ये बॉडी के अंदर जाके एक रिएक्शन पैदा कर देता है, जिसमें कि एक पैसिव इम्यूनिटी पैदा हो जाती है, और पैसिव इम्यूनिटी आने के बाद क्या है, इसमें पर्सन के अंदर एक्टिव इम्यूनिटी डेवलप होती है। तो इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, होल सेल परटूसिस वाला वैक्सीन जो है ऐसे काम करता है। अगर 3 प्राइमरी डोजेस इन्फेंट्स के अंदर लग चुकी हैं, तो उसको एक बूस्टर डोज भी दी जा सकती है 1 साल के बाद। और एवरेज अबाउट 6 to 12 ईयर्स तक जो है होल सेल परटूसिस या फिर ए सेलुलर परटूसिस का इंजेक्शन भी क्या है, दिया जा सकता है। इसके बाद उन्होंने कहा है कि HIV पॉजिटिव केसेस के अंदर भी बोरीडेला परटूसिस का जो है वो जो वैक्सीनेशन है वो देना ज़रूरी है। And the same type of acellular vaccine should be given throughout the primary course of vaccination. However, if the previous type of vaccine is unknown, सेम टाइप ऑफ जो है, अगर ए सेलुलर वैक्सीन एक कंपनी का दिया है तो उसी तरीके का ही उसको देना चाहिए पर्सन को, पर अगर उसकी हिस्ट्री याद नहीं है तो कोई भी लगाया जा सकता है ऐसे केस के अंदर।
अनटावर्ड रिएक्शंस हैं जिसके अंदर क्या है, जल्दी से जो है परट्यूचिस का वैक्सीन लेने से जो है पेशेंट के अंदर जो जल्दी जल्दी परसिस्टेंट के सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं, जैसे कि स्क्रीमिंग, कोलैप्स एक्सेट्रा डेवलप हो जाते हैं, और जिसकी वजह से वहाँ पर लोकल रिएक्शन भी हो सकता है, जो जहाँ पर साइट पर जो इंजेक्शन दिया जाता है, माइल्ड फीवर, इरिटेबिलिटी भी डेवलप हो जाती है। तो ये रेयर टाइप ऑफ जो रिएक्शंस है हमें देखने को मिलता है, और ये 3 घंटे तक क्या है ये पाया जा सकता है। इसमें क्या होता है, सीजर्स हो सकते हैं, हाइपोटोनिक हाइपो रिस्पॉन्सिव एपिसोड्स हो सकते हैं, एनाफाइलेक्टिक रिएक्शंस हो सकते हैं, और कई बार इंसेफलोपैथी भी हो जाती है, ब्रेन डैमेज भी हो जाता है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के अंदर अगर किसी पेशेंट को ऑलरेडी हमें पता है कि उसके अंदर स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री है एपिलेप्सी की, कन्वर्जेंस की, या फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर, तो उसको जो है अगर कोई रिएक्शन आ जाता है डीपीटी का इंजेक्शन लगाने से, तो उसको ये इंजेक्शन परट्यूचिस का इंजेक्शन नहीं लगाया जा सकता। पैसिव इम्यूनाइजेशन, पेशेंट को हमने जो है ग्लोबुलिन वाला इंजेक्शन दे दिया है टू प्रिवेंट द परट्यूचिस, और उसके अंदर क्या है, पहले क्या है पैसिव इम्यूनिटी डेवलप होती है और बाद में एक्टिव इम्यूनिटी इसके अंदर डेवलप हो जाती है। तो ये था डिप्थीरिया के बारे में, सॉरी इट्स अबाउट वूपिंग कफ। वूपिंग कफ जो कि एक बेसिलाई है, जो कि मोटाइल है, जो कि जिसको हम परट्यूचिस कहते हैं, और इसका जो है सेल है वो एक्सोटॉक्सिन एंड एंडोटॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, और इसकी 3 स्टेजेस होती हैं, दैट इज कैटारल स्टेज, प्रॉक्सिमल स्टेज, थर्ड इज कन्वालेसेंट स्टेज, और इम्यूनाइजेशन में इसमें डीपीटी और परट्यूचिस वैक्सीन अलग से भी लगाया जाता है। पहले टाइम पर परट्यूचिस वैक्सीन अलग से भी एक डेवलप किया हुआ था, जो कि इस बुक में नोट डाउन नहीं है, और उसके अंदर जो उसके सरफेस कंपोनेंट्स थे, उसके अंदर एग्लूटिनोजेंस 1, 2 एंड 3 होने चाहिए, ताकि जो है वो पेशेंट के अंदर जाके जो है इम्यूनिटी पैदा कर सके। सो दिस वाज ऑल अबाउट द परट्यूचिस वैक्सीन। थैंक यू।